बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जानी बिजनेसमैन की जानिब से मैं हूँ आपका दोस्त अब्दुल्ला। आज हम आपके लिए एक आइडिया लेके आए हैं कारोबार के हवाले से। इंतहाई अच्छा मुनाफा, इंतहाई अच्छा कारोबार, साइड बिजनेस, उसमें आपकी मेहनत इतनी नहीं लगती जितनी आपको इनकम होती है उससे। आप लोग सोच भी नहीं सकते कि ऐसा कैसे कारोबार हो सकता है, कि क्या कारोबार हो सकता है जिससे हम मेहनत भी इतनी न करें और मुनाफा भी ज़्यादा हो। वो कारोबार है परिंदों का। आप कम से कम 10,000 इन्वेस्टमेंट करके परिंदे, जो कि वो तोते परिंदे, पर वो जो कबूतर वगैरह या फिर इसी तरह जो परिंदे हैं नायाब वाले, वो रख सकते हैं। उनसे आप ब्रीड ले लें, वो आपको 3 माह बाद उसकी इंतहाई मज़े की अर्निंग शुरू हो जाती है। दूसरी बात यह कि अगर आप ये कारोबार कर रहे हैं ना, तो आपको इसमें मज़ा आएगा। यार आज मेरे पास इतने परिंदे हैं, मैं अभी अंडे देंगे, ब्रीड लूँगा तो ब्रीड से ये डबल हो जाएंगे, फिर ट्रिपल हो जाएंगे, फिर इतने पर दरमियान में आप कुछ सेल करेंगे, कुछ अपने पास रखेंगे, कुछ जो कि वो खर्चे के लिए जो परिंदे हैं उनके खुराक के लिए भी वो आप सेल करेंगे। तो ये एक सिलसिला चलता रहेगा। आप लोगों को यकीन जाने, आप लोग इतना अर्न कर सकते हैं कि आप सोच भी नहीं सकते। ये इतना मज़े का आइडिया है। और दूसरा, इंसान की शौक़ भी होती है, इंसान की ख्वाहिश होती है कि यार मेरे पास परिंदे हो, मेरे पास एक डॉगी हो, या फिर वो और जो सील मुर्गे हो वो हो, तो आप जो क्या उससे बहुत अर्न कर सकते हैं। तो परिंदों का कारोबार एक ऐसा कारोबार है कि इससे आपको नुकसान बहुत कम होने वाला है। अगर आप 10,000 की इन्वेस्टमेंट करेंगे ना, तो 10,000 अगर किसी इंसान को लॉस हो जाए, वो इतना लॉस नहीं है बनिस्बत दूसरे की 2-3 लाख की। और यही परिंदे जो क्या वो अगर आप सही 3 माह तक सही प्रॉपर पाल के रखेंगे ना, तो 3 माह बाद ये डबल हो जाएंगे, फिर डबल हो जाएंगे। और इसकी इनकम जो कि वो आप लाखों तक पहुंचा सकते हैं। दूसरा ये कि एक वक्त ऐसा आएगा कि आप कहेंगे यार छोड़ नौकरी को, छोड़ कारोबार, बाकी चीज़ों को, यही है परिंदों को सुबह खुराक दी, फिर दिन को कहीं गए, एंजॉयमेंट किया, क्रिकेट के लिए गेम खेला, उसके बाद वापस आके परिंदों को देखा, उसको जो खुराक वगैरह वो सेटअप की, फिर जाके कहीं बैठ के आराम से यूट्यूब के देखते रहो, कंप्यूटर, मूवी वगैरह जो भी मर्जी कर। यार कौन सा आपने वजन उठाना है इसमें? कुछ भी नहीं। बस आपको थोड़ा सा सिर्फ इस चीज़ के बारे में आइडिया होना चाहिए कि खुराक कौन सी बेहतर है, कौन सी देनी चाहिए। उसके लिए अगर आप खुराक का, वैक्सीनेशन का, आजकल जो कि वो ये हर इलाके में एक सेंटर होता है, आप वहाँ पे वो जानवरों के डॉक्टर बैठे हुए होते हैं। इवन कि आप खुद डॉक्टर बन जाएंगे, मैं शर्त लगा के कहता हूँ आप लोगों को। तो आप उससे अच्छा खासा जो कि वो अर्न कर सकते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो दोस्तों के साथ शेयर करें, सब्सक्राइब करें, घंटी के बेल आइकन को दबाएं ताकि अगले आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और अगर कोई सवाल पूछना हो तो हमसे जो कि वो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।